तो यहाँ पर ये एक कुत्ता चीज़ को खा रहा होता है कि तभी एक लड़की उसकी चीज़ को लेकर आ जाती है और ये कुत्ता काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, जिसके बाद ये फ्रिज के पास जाके एक और चीज़ का टुकड़ा ले आता है। उसके बाद ये कुत्ता एक सॉस को भर देता है और दूसरी साइड इंजेक्शन की मदद से कुछ दवाई को मिला देता है। उसके बाद ये कुत्ता उस चीज़ के टुकड़े को उस लड़की को दे देता है और ये लड़की ने जैसे ही चीज़ को खाती है उसके बाद ये लड़की की सच जो हो देख के आपकी भी होश उड़ जाएगी। लेकिन उससे पहले आप एक बॉय हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप क्यूट गर्ल हो तो #गर्ल कमेंट में जरूर लिख देना। कमेंट में दिए गए लिंक से इस बाय के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। जैसे लड़की चीज़ के टुकड़े को खाती है तो उसका पूरा मुंह खराब हो जाता है और वो कुत्ते पर बहुत गुस्सा होती है।